2026 की हमारी स्पार फूड की जितनी भी डील्स हैं उनमें आपको डिलीवरी चार्जेस फ्री हैं और पूरे पाकिस्तान में आप ये ऑर्डर कर सकते हैं। ये हमारी स्पेशल डील है जो आपके सामने हम शो कर रहे हैं, जिसमें आपको हमारे ओवरऑल प्रोडक्ट की वैरायटीज आपको देखने को मिलेगी और इस बात की हम गारंटी लेते हैं कि आपके पास इंशाल्लाह जो स्टॉक पहुंचेगा वो 100% फ्रेश होगा, क्योंकि ये हम अपनी जिम्मेदारी पे ये स्टॉक ऑनलाइन भिजवाते हैं। जो भी लोग हम ऑर्डर करते हैं, जारी बात है वो हम पे इत्माद करके ऑर्डर करते हैं और हमें एडवांस भी पेमेंट भिजवाते हैं ताकि हम उनको अच्छी क्वालिटी और अच्छी सर्विस दे सकें। और हमारे पास बच्चों के लिए, फैमिली के लिए, अगर आपने किसी को गिफ्ट भिजवाना है उसके लिए हमारे पास ओवरऑल ऐसी वैरायटीज मौजूद हैं। सिर्फ आपने मुझे व्हाट्सअप करना है और व्हाट्सअप करने के बाद हमने आपको डील्स की जो प्राइस है, उनकी जो लिस्ट है वो हमने शेयर कर देनी है। इंशाल्लाह आपको उनमें से कोई ना कोई तो पसंद लाजमी आ जाएगी। और अल्हम्दुलिल्लाह हमने 2025 में 100+ ये वुडन बकेट्स भी ऑलरेडी पूरे पाकिस्तान में डिलीवर कर चुके हैं, वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट। हमने ये अपनी तरफ से गिफ्ट रखा था और 2026 में हमारी जोन से भी डील होगी, वो डील बिल्कुल फ्री होगी। कस्टमाइज में आपको डिलीवरी चार्जेस पे करने पड़ेंगे।